वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है भाई का? हसन। हसन साहब कैसे हैं? ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाह। क्या लेके आए हुए हैं आज माशाल्लाह? रेड आई इनो का पेयर है चिक के साथ। एक चिक निकला हुआ है अभी, 2 अंडे बाकी हैं। क्या डिमांड कर रहे हैं इसकी? इसकी 10 डिमांड कर रहे हैं सर। अच्छा, क्या हो जाएंगे हमारे व्यूवर्स के लिए? आपके व्यूवर्स के लिए, आपके चैनल के तवज्जो से जो भी आएगा उसके लिए 8000 फाइनल कर। और इन्होंने कितनी ब्रीड की है? ये सेकंड ब्रीड है इसकी। अच्छा, ये सेकंड ब्रीड है इसकी। जी। अपना नाम और कांटेक्ट नंबर शेयर कीजिए। नाम हसन है, कॉन्टैक्ट नंबर 0312929594। बहुत शुक्रिया जाकर। थैंक यू। वालेकुम सलाम। क्या नाम है भाई का? शहरोज। खैरो साहब कैसे हैं? ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाह, दुआएं आपकी। क्या लेके आए हुए हैं आज माशाल्लाह? भाई कॉमन बेंगलाइज लेकर आए हैं। 1500 रुपए इसकी डिमांड है, आपके व्यूअर्स के लिए 1200 रुपए पेयर। और ये सबसे नीचे आए हैं वाइट बेंगलाइज है, 1800 रुपए डिमांड, आपके व्यूअर्स को दे दूंगा 1600 रुपए पेयर। सबसे नीचे कॉकटेल पड़े हुए हैं, 5.5 की डिमांड, आपके व्यूअर्स को मिलेगा 5000 रुपए पेयर। ठीक है, कॉन्टेक्ट है मेरा 0324 25 27 824। नाम मेरा शहरोज, लोकेशन मेरी कलंदरी। बहुत शुक्रिया जाकर। थैंक यू भाई। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या नाम है भाई का? मेरा नाम सलीम है। सलीम साहब कैसे हैं? ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र। क्या लेके आए हुए हैं आज माशाल्लाह? मैं आज एक ही पेयर लेके आया हूँ, ब्लू स्टार का, और एक लोटिनो का फीमेल है। अच्छा, ये फुल अडल्ट है, मैच्योर है? बिल्कुल ब्रीडर पेयर है। अच्छा, ब्रीडर पे है। ब्रीड की भी है इन्होंने? बिल्कुल, मेरे पास 2 ब्रीड की हुई है इसमें। 2 ब्रीड की भी है इन्होंने माशाल्लाह। कितने बच्चे निकाले थे? 4 बच्चे निकले। अच्छा, 4 माशाल्लाह बच्चे निकाले। क्या हो जाएंगे हमारे व्यूवर्स के लिए? ये वैसे तो मैं 20,000 मांग रहा हूँ, 18,000 तक दे दूंगा मैं। 18,000 तक हो जाएंगे हमारे व्यूवर्स के। अपना नाम और कांटेक्ट नंबर शेयर कीजिए। सलीम नाम है मेरा, 03132659 730। बहुत शुक्रिया जज़ाकल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। क्या हाल है? शुक्र है अल्लाह का। अनवार साहब कैसे हैं? ठीक है। बस आपकी दुआएं इनायत है। क्या लेके आ गए आज माशाल्लाह? आज क्या क्या वैरायटी आ गई? ये देखें, दुनिया देखेगी ये कॉमन है, लेकिन ये कॉमन के स्प्लिट है। ब्लैक ब्रेस्टेड भी है के स्प्लिट भी हैं, ऑरेंज के स्प्लिट भी हैं। ये 1200 रुपये का पेयर मांग रहा हूँ, मज़ीद कम हो जाएगा। मज़ीद कम हो जाएगा, इस पर कमी पेशी हो जाएगी? बिल्कुल हो जाएगी। ठीक है। इसके अलावा क्या मौजूद है हमारे पास? इसके अलावा मैं आपको इसके अंदर वाइट चिक है जो अच्छे साइज़ों में है, इसके 1500 रुपये फाइनल मांग रहा हूँ। सनो वाइट और पेंगविंग है, 3000 रुपये मांग रहा हूँ। और सिंदबाद है, इसके 600 रुपये मांग रहा हूँ। अच्छा, इसमें जो है फीमेलें हैं इनकी। ठीक है। इसके अंदर जो है वो ब्लैक फेस ब्लैक ब्रेस्टेड है, ब्लैक ब्रेस्टेड है, ब्लैक ब्रेस्टेड क्रिस्टेड है, ब्लैक चिक ब्लैक ब्रेस्टेड है। ये सारे हैं, तो ये 4000 रुपये से लेके 20,000 रुपये तक का पेयर है। अच्छा, इसके अंदर वैरायटी मौजूद है? इसके अंदर वैरायटी बहुत है। अपना नाम और कॉन्टेक्ट शेयर किया। अनवार है, नंबर 0333341237। लोकेशन मेरा फार्म जहाँ मैं ब्रीड कराता हूँ वो यहीं शरीफाबाद में है, और वैसे सेल का माल में सरजानी अपने घर पे रखता हूँ। अपना कॉन्टेक्ट नंबर शेयर। 0333341237। बहुत शुक्रिया जाकर। थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम। जैसे आज देख रहे हैं, आज हम फिर से मौजूद हैं रिजवान साहब कैनेरी किंग। ये देख सकते हैं इनके पास क्या क्या वैरायटी आज माशाल्लाह आई हुई है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। रिजवान साहब कैसे हैं? ठीक है। शुक्र है अल्लाह का। आज माशाल्लाह फिर से अच्छी वैरायटी नजर आ रही है भाई। हाँ, सारी देखें अच्छी है। कलर रेड आइस यानी लाल आंखों के अंदर वो भी है, अगाटा मार्बल और पर्शियन है वो भी है, सारी कॉमन वाली वो भी है। आज सारी पीस लेके आए हैं, और एक फीमेल भी है इसके अंदर। कलर देखें, ग्रे कलर भी है, येलो कलर है, वाइट कलर है, माशाल्लाह सारे कलर है। ये फुल अडल्ट हैं? बिल्कुल बिल्कुल रेडी है। अच्छा, ये रेडी हैं? हाँ। क्या व्यूवर्स के लिए डिमांड है भाई? 6000 का है, 8000 का है, 7000 का है, 5000 का है और 3500 रुपये का, यानी कि 3500 की फीमेल है। बाकी 5 से 6000 का मेल होता है आवाज़ वाला, और कम आवाज़ में कोई लेता है तो वो मेरे पास 4500 का पीस है, वो भी मैं लेके नहीं आया हूँ, वो मेरे सेटअप पे है। और कोई ब्रीडर पेयर मांगेगा तो वो 12000 से लेके 14000, 14000 से लेके 10000 ब्रीडर पेयर भी है मेरे पास। अच्छा, ब्रीडर पेयर भी। और बिल्कुल। ये साइड पे क्या है हमारे पास? ये सायरा है, इसका 11000 का पेयर है, और एक फालतू है वो 5000 का है। ठीक है। और इसमें एक सायरा कनेरी क्रॉस जिसको म्यूल कहते हैं, ठीक है। वो 8000 रुपये का है, उसकी आवाज़ ही अलग है बिल्कुल। अच्छा, जी, मेन जो नॉर्मल सायरा होती है कैनेरी, उससे डिफरेंट है? उससे बिल्कुल डिफरेंट है, इसकी आवाज़ बिल्कुल अलग होती है। अच्छा जी। अपना नाम और कांटेक्ट नंबर शेयर कीजिए रिजवान साहब। नाम तो बताने की ज़रूरत ही नहीं है, रिजवान है। जी बिल्कुल सर। ऐसा ही है। और नंबर है 0302 20 820। यही नंबर मेरा व्हाट्सअप है, और अजीज़ाबाद में मेरी लोकेशन है, और वहीं मेरा एक सेटअप है। जिस भाई को सिंगिंग चेक करके कोई चीज़ लेनी है तो वो मेरे पास आए, सिंगिंग चेक करे, वो लेके जाए।
बहुत शुक्रिया जाकर। वालेकुम सलाम। क्या नाम है भाई का? मोहम्मद दानियाल। मोहम्मद दानियल साहब कैसे हैं? ठीक है, अल्लाह का शुक्र, आप ना खैरियत से हैं? शुक्र है अल्लाह का। आज क्या लेके आए हैं माशाल्लाह? भाई ये रिंग नेक के पेयर लेके आया हूँ माशाल्लाह, ब्रीडर पेयर है ये, ठंडे बच्चों वाले। अच्छा, इन्होंने ये फर्स्ट टाइम क्लच किया हुआ है? ये पिछले साल ही माशाल्लाह नीचे वाले ने जो ना 4 बच्चे निकाले थे, ऊपर वाले ने 3 बच्चे निकाले मेरे पास। अच्छा, जी तो कितने कितने एवरेज थी बच्चों की? माशाल्लाह अच्छी है। अभी ये कि 4 अंडे दिए थे तो 3 बच्चे निकाले, इसने 2 बच्चे निकाले, इस तरीके से एवरेज दिए इन लोगों ने। अच्छा, एक क्लच हुआ हुआ है इनका, अब ये सेकंड क्लच करेंगे? ये सेकंड क्लच कर तैयार थे बिल्कुल ही, मैं इसको अभी बॉक्स से निकाल के लेके आया हूँ। अच्छा, ये बॉक्स से निकाल के लिए। क्या एज होगी इनकी अंदाजन? तकरीबन 4 साल से ऊपर के हैं ये। अच्छा जी क्या हो जाएंगे हमारे व्यूवर्स के लिए? ये मुनासिब फाइनल पैसे जो है ना 10,000 पेयर देना है। अच्छा, 10,000 रुपये पेयर। अपना नाम और कॉन्टैक्ट नंबर शेयर कीजिए। मोहम्मद दानियल नाम है, डैश मेरी महमूदाबाद मंजूर कॉलोनी की है। नंबर 034083100245। बहुत शुक्रिया जाकर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या नाम है भाई का? निशान। निशान साहब कैसे हैं? ठीक है, अल्लाह का शुक्र। क्या लेके आए हैं आज माशाल्लाह? सर इनो पाइट का जोड़ा है, इसके अंदर एक पाइट का जोड़ा है, बाकी क्रीम के तैयार पट्टे हैं। अच्छा, ये पट्टे भी हैं और इसमें अडल्ट भी हैं। जी इन्होंने अभी कोई क्लच किया हुआ है? नहीं नहीं, ये फर्स्ट ब्रेड है। क्या डिमांड कर रहे हैं इनकी? सर इनो पाइट की जो है 8,500 रुपये, और पाइट के जोड़े की जो है 5,000 रुपये, और क्रीम के जोड़े की 5,500। क्या हो जाएंगे हमारे व्यूवर्स के लिए? सर 200-400 रुपये कम कर दूंगा, 200 रुपये 300 रुपये। अपना नाम और कॉन्टैक्ट नंबर शेयर कीजिए। सर निशान नाम है मेरा, कॉन्टैक्ट नंबर 0341766563 बहुत शुक्रिया जाकर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है भाई का? मोहम्मद नुमान। मोहम्मद नुमान साहब कैसे हैं? ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह। बता शुक्र है अल्लाह का। क्या लेके आए हैं आज माशाल्लाह? भाई लव बर्ड है, ब्लू पर्सनाट है और डव है, वाइट टेल डव। ये अडल्ट हैं या पट्टे हैं अभी? फुल अडल्ट पीस है। अच्छा, ये अडल्ट पीस है। इन्होंने क्लच किया हुआ है कोई? नहीं फर्स्ट ब्रीड करेंगे। क्या एज होगी इनकी अंदाजन? फुल है ये, 8-9 महीने के होंगे। 9 मंथ से अब है। अच्छा, 9 मंथ से अबव है। क्या क्या डिमांड कर रहे हैं इनकी? भाई ब्लू पर्सनाट है कि 5,000 का पेयर है। लव बर्ड का एक ही पीस है, वो मेल है, वो 2,500 रुपये का फाइनल है। और डव जो है वो 700 रुपये का पेयर है। 700 रुपये का पेयर। अपना नाम और कॉन्टैक्ट नंबर शेयर कीजिए। मोहम्मद नुमान 0305250000। बहुत शुक्रिया जज़ाकल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या नाम है भाई का? जावेद। जावेद साहब कैसे हैं? ठीक है, ठीक ठाक, फर्स्ट क्लास। क्या लेके आए हैं आज माशाल्लाह? इंचे और जावा है ये। ये जाव फ्रेंच कितने एज की होगी? ये पट्टे हैं 2 से 3 महीने के। क्या डिमांड कर रहे हैं? ये 600 रुपये। 600 रुपये। क्या हो जाएंगे फाइनल? 5 तक में दे दूंगा। और ये क्या ये इसकी क्या एज होगी? ये वैसे 8,000 रुपये का जोड़ा है, 7-8 महीने की पट्टी। 7-8 महीने की। इसके क्या फाइनल हो जाएंगे? 8,000 रुपये। अपना नाम और कॉन्टैक्ट नंबर शेयर कीजिए। जावेद अख्तर, और मोबाइल नंबर है 0323389052। बहुत शुक्रिया जाकर। समीर भाई। समीर साहब कैसे हैं? ठीक है, अल्लाह का शुक्र है, ठीक है। क्या लिखा है माशाल्लाह? माशाल्लाह से खरगोश है और तोते हैं। क्या एज है ये खरगोशों की? खरगोश की एज है इनकी 4 से 5 मंथ। अच्छा, ये अभी ब्रीडिंग कर सकते हैं? नहीं, नहीं अभी ब्रीडिंग नहीं कर सकते, ये कितने टाइम लेते हैं? ये तकरीबन 2-3 मंथ तो लेंगे। अच्छा जी, ये तकरीबन 5 से 6 महीने में ब्रीड करते हैं? नहीं 7-8 महीने। 7-8 महीने में जी। अपना नाम और कॉन्टैक्ट नंबर शेयर कीजिए। 03122462066 समीर। बहुत शुक्रिया जाकर। और अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं भाई? शुक्र है मालिक। क्या लेके आए हैं आज माशाल्लाह? ये गुब्बारे के पेड़ है दोनों, जर्द और ब्लैक। ये एज होगी इनकी? इनकी एज तो कम है, अभी तो पहली मरतबा ब्रीड करेंगे। क्या डिमांड कर रहे हैं इनकी? इनकी प्राइस है 15,000। क्या हो जाएंगे हमारे व्यूवर्स? ये 13,000 रुपये फाइनल, 13,000 रुपये। इसके अलावा भी वैरायटी आपके पास मौजूद है? उसके बाद फिल बैक है, जर्मन ब्यूटी है, फिर फिल बैक है 3-4 कलर में। और ये चाइना पोल के 2 पेयर लाया हूँ, एक ये वाइट वाला, ये चाइना पोल है, ये 6,000 रुपये का। चाइना कोल का रहता है। हाँ, ये 4,000 रुपये का देंगे फाइनल। ये चाइना पोल है, ये ब्लैक चाइना पोल है, ये ब्लैक चाइना पोल है, ये मादी अंडों पे आई हुई है। ये 10,000 रुपये का मांग रहे, 8,000 रुपये का देंगे। किसी भी हमारे व्यूवर को कांटेक्ट करना होगा तो वो यहीं पे आके कांटेक्ट कर सकता है? जी जी, मैं हर इतवार यहीं होता हूँ। मेरा नाम है जॉन भाई। जॉन भाई, आप जॉन भाई को पूछ के यहाँ पे आ सकते हैं। हाँ, आ सकते हैं। और ये किंग का जोड़ा लाया हूँ,
ये ब्लैक किंग है। हाँ ये मेरे कबूतर है। आगे वाला भी ये दिखाइए। सब मेरे हैं। आप वाइट वाले ये कौन से कहलाता है ये? वो किंग है। अच्छा, वो किंग कबूतर कहलाता है। हाँ किंग कबूतर है। ये ब्लैक है किंग। हाँ, वो तो सारे फैंसी नजर आ रहे हैं। हाँ ये हमारे जॉन साहब है, आप देख सकते हैं इनके पास माशाल्लाह बहुत वैरायटी होती है। और ये जो है ना पुल के पास ही यहाँ पे बैठे हुए होते हैं। सामने ये जो दुकान है, दुकानें बनी हुई हैं, दुकानों के सामने ही ये बिल्कुल बैठते हैं। जॉन साहब काफी टाइम से बैठ रहे हैं यहाँ पे। हर संडे को ये यहीं पे होते हैं। कोई भी हमारा व्यूअर कांटेक्ट करना चाहे तो वो यहीं पे इनकी लोकेशन है। अच्छा, बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है भाई का? शकील नाम है मेरा। शकील साहब कैसे हैं? ठीक है। अल्लाह का बड़ा करम। क्या लेके आए हैं माशाल्लाह? यार ये पहाड़ी का मेल लेके आया हूँ। मेल पट्ठा है, ये 6 महीने का है, फुल हैंड टाइम है। ये टॉकिंग स्टार्ट कर दी है, सीटियाँ बजा रहा और तकरीबन अभी तो स्टार्टिंग पर ही है। तो क्या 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 बोलता है ये? यार अभी तो फीटी पे जाना स्टार्ट हो गया। ठीक है, 2-3 दिन से फीटियाँ मार रहा है और अभी तो स्टार्टिंग पर अभी 6 महीने की इसकी एज है। 6 महीने? हाँ 6 मंथ। मेल है फीमेल है? ये मेल है ये। अच्छा ये मेल है। क्या डिमांड कर रहे हैं इसकी? यार इसके फाइनल जो है ना 20 में है, बिल्कुल लास्ट में फाइनल पे 22,000 का फाइनल है इसके। अच्छा 20,000 जी। अपना नाम और कांटेक्ट नंबर शेयर कीजिए। 03153784 लालू खेत की रिहाइश है मेरी। शकील नाम है मेरा। बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या नाम है भाई का? लतीफ। लतीफ साहब कैसे हैं? ठीक है। दुआएं आपकी। क्या लेके आए हुए हैं ये माशाल्लाह? ये अमेज़न है। अमेज़न है। क्या एज है इसकी? ये अभी यंग है। ये असल में एज तो इसकी 2-2.5 साल के करीब की है। ये कुछ बोल रहा है अभी? नहीं। ऐसा जो अपनी मर्जी से बोलता है, जो सुनता है, हमारी उस पर नहीं बोला। हमने इसको ऐसा हैंड टाइम नहीं किया, इसको अंदर ही रहा है इसमें। अच्छा अच्छा। जी जी। क्या डिमांड कर रहे हैं इसकी? इसकी डिमांड 50,000 कर रहे हैं। ये मेल है या फीमेल है? मेरे ख्याल से तो ये मेल है, लेकिन लोग ज़्यादा फीमेल बोल रहे हैं, तो अब मुझे इतना पहचान नहीं है इसकी। जी जी। नहीं कोई मसला नहीं है। अपना नाम और कांटेक्ट नंबर शेयर कीजिए। मैं नाम तो बता दिया, लतीफ़। 0334200132। बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं भाई? ठीक है, अल्लाह का शुक्र है। आप सुनाए, सब खैरियत है सर? शुक्र है अल्लाह का। क्या नाम है भाई? हुसैन नाम है मेरा। हुसैन साहब कैसे हैं? ठीक है। अल्लाह के शुक्र है, दुआएं। आप सुनाए, सब खैरियत है? क्या लेके आए हैं ये? जावे लेकर आया हूँ, बाड़ी लेकर आया हूँ मैं। ये फुल हैंड टेम लग रहे हैं ये माशाल्लाह। फुल सारे हैंड खुले टाइम है हैं। मेरे पास, सारे के सारे हैंड टाइम है, जितने भी है मेरे पास। टॉकिंग भी कर रहे हैं ये ये माशाल्लाह। टॉकिंग भी करते हैं, मिट्टू म्याऊ करते हैं, बातें भी करते हैं। आज के हैं माशाल्लाह, घर के हैं ये मेरे। क्या डिमांड कर रहे हैं इनकी? 27,000 रुपये इसके कर रहा हूँ, 25,000 रुपये का वो है। ठीक है। तो ये मेरे पास रेगनेक के इनकी है। अभी तो पट्टे हैं ये, तो अभी अच्छा, तैयार होंगे जी। अभी 7 महीने के होंगे ये पट्टे हैं रेगनेक जी। क्या 15,000 रुपये की है, 15,000 रुपये की जोड़ी है इनकी, पिंजरे के साथ ही। ठीक है, पिंजरे के साथ ही? जी, पिंजरे के साथ ही देंगे 15। क्या फाइनल हो जाएंगे इनके? 1000 रुपये 500 कम करेंगे, इससे ज़्यादा नहीं करेंगे। खाली तोता यहाँ पे जो रेगनेक है, खाली 10,000 रुपये खाली तोता है यहाँ पे रेगनेक का। अपना नाम और कांटेक्ट नंबर शेयर कीजिए। हुसैन नाम है मेरा। 0315264628। बहुत शुक्रिया, थैंक यू सर, थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या नाम है भाई का? उस्मान। उस्मान साहब कैसे हैं? ठीक है। अल्लाह का शुक्र है भाई, सब खैरियत। क्या लेके आए हुए हैं ये माशाल्लाह? ये लेटेस्ट का बच्चा है, 28 दिन का। अच्छा 28 दिन का है। हाँ जी हाँ जी। क्या डिमांड कर रहे हैं इसकी? 52,000 है ये। क्या हो जाएंगे हमारे व्यूवर्स के लिए? 50 तक लग जाएगा भाई। अच्छा ये 50 तक छोड़ देंगे। हाँ जी। इसके अलावा क्या वैरायटी है? बाकी येलो है, 2 पेयर हैं ये, 10 माह के पटे हैं। हाँ जी। उसके साथ है, DNA के साथ है। ठीक है। हाँ जी, 80,000 रुपये पेयर है ये। और इससे नीचे क्या पड़ा हुआ है? इससे नीचे येलो के हैं, येलो के 2 दाने हैं 60,000 रुपये में। हाँ, एक पहाड़ी का नीचे नर है। हाँ जी, ब्रीडर नर है, वो 22,000 रुपये का है। क्या हो जाएंगे फाइनल इसके? वो 20 लग जाएगा। इसमें नर मादा कंफर्म है? किसमें? येलो में। नहीं, येलो तो 80,000 का पेयर है, ये कंफर्म है, DNA मौजूद है इनका। अच्छा। ब्रीड करेंगे गारंटीड? भाई 10 माह का पटे है, अभी किधर ब्रीड करेगा। 10 माह के पट्टे हैं। हाँ। अपना नाम और कांटेक्ट नंबर शेयर कीजिए। उस्मान नाम है। 031397163001। इसके अलावा भी वैरायटी आपके पास मौजूद होती चीज अभी बच्चे इधर थे, ग्रे पैरेट के बच्चे थे 3 दाने, वो भी सेल किया है। येलो रिंग नेक के थे, ग्रे के थे और पहाड़ी के थे, वो सारे सेल कर दिए। नेक्स्ट हफ्ते इंशाल्लाह ताला और मिलेंगे। बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। क्या नाम है भाई का? भाई मेरा नाम हसनैन है। हसनैन साहब कैसे हैं? ठीक है। ठीक ठाक, अल्लाह का शुक्र। आप सुनाए भाई? शुक्र है अल्लाह का। ये बताइए क्या क्या लेके आए हुए हैं माशाल्लाह? यार ये मैं पाइनएप्पल के पट्टे लेकर आया हूँ, ये 12 महीने की एज है इनकी। और एक मेल लेकर आया हूँ, 2.5 साल की एज का है, DNA के साथ। ठीक है। हाँ,
और इससे नीचे क्या है? इसके नीचे लपट वगैरह है, फिशरी, ये ब्लू फिशरी स्प्लिटिनो की फीमेल पड़ी हुई है मेरे पास, एक लोटिनो की फीमेल पड़ी हुई है, और एक येलो चेस्ट का पीस पड़ा हुआ है, और एक लपट की पीस पड़ा हुआ है। ये 4 पीस पड़े हुए हैं मेरे पास। क्या डिमांड कर रहे हैं इनकी? यार ब्लू फिशरी स्प्लिटिनो की जो डिमांड है वो 8,000 रुपये, और लोटिनो की 2,500 रुपये, और इसमें से एक ब्लू पसनाटे की फीमेल पड़ी हो 2,700 रुपये, लपट 2,000 रुपये, ये भी 2,000 रुपये। अच्छा, ये ऊपर वाले जो हैं ये सेल हो चुके हैं? हाँ, ये ऊपर वाले माशाल्लाह सेल हो चुके हैं। अच्छा, ये लबट की आपने डिमांड बता दी? हाँ, लपट की डिमांड बता दी है मैंने आपको, सबकी चारों की। अपना नाम और कॉन्टैक्ट नंबर शेयर कीजिए। मेरा नाम हसनैन है और मेरी लोकेशन है PIB कॉलोनी की, और मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है 0348240189। इसके अलावा भी वैरायटी आपके पास मौजूद हाँ, है? इसके अलावा भी वैरायटियाँ होती है। कौन सी वैरायटी होती है, क्या क्या मेरे होता है? पास हर चीज़ होती है, जो मिल जाए, सन कॉर्नर वगैरह हर चीज़ होती है। अच्छा अच्छा, जी भाई, बहुत शुक्रिया जाकर। बहुत बहुत शुक्रिया। वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है भाई का? फैजान। फैजान साहब कैसे हैं? ठीक है, अल्लाह का शुक्र, आप सुनाए? क्या लेके आए हैं आज माशाल्लाह? पहाड़ी का ये पेयर लेकर आए हैं, कितनी एज होगी इनकी? 4 साल तकरीबन। इन्होंने ब्रीड की भी है? जी, फर्स्ट ब्रीड की हुई है। कितने बच्चे निकाले थे इन्होंने? 3। और तीनों बच्चे निकले थे? जी जी बिल्कुल। क्या डिमांड कर रहे हैं इनकी? 60,000 रुपये पेयर। 60,000 रुपये पे? जी। क्या हो जाएंगे फाइनल? फाइनल 55 हो जाएंगे। भाई आपकी यूनिवर्सिटी और डिस्काउंट 50,000 रुपये का पेयर दे दूंगा मैं, बस 50,000 में पेयर दे दूंगा आपको। अपना नाम और कॉन्टैक्ट नंबर शेयर पूरी कीजिए। मार्केट में कोई नहीं देगा आपको, 50,000 का पूरा पेयर दूंगा अल्हम्दुलिल्लाह। बोलता हुआ पेयर है, गारंटी है बोलने की। नाम मेरा अली है, लोकेशन शाह फैसल की है, नंबर है 0316026539। क्या क्या बोलता है ये? मिट्टू मिट्टू बेटा, रोटी दो पापा आ गए, ये सब बोलता है। इसके अलावा भी वैरायटी है आपके पास? इसके अलावा वैरायटी अल्हम्दुलिल्लाह घर से मिल जाएगी आपको, जो चाहिए। रिंगनेक के बच्चे मिल जाएंगे, कलर में बच्चे चाहिए वो मिल जाएंगे, पहाड़ी के बच्चे भी मिल जाएंगे, गिरे पैरिट के बच्चे चाहिए तो वो भी मिल जाएंगे, और बिल्डर जोड़ा अगर चाहिए हो किसी को रिंगनेक के तो वो भी मिल जाएगा। बहुत शुक्रिया जज़ाकल्लाह। जज़ाकल्लाह भाई। हाँ बेटा बोलो। ये फिर क्या गिरे के बच्चे हैं, 50,000 रुपए के। ये घर के पले बच्चे जो होते हैं ना, वो बच्चे हैं। येलो के बच्चा है ये 30,000 रुपए का। ये भी बीड़ा जोड़े से निकला है, अच्छा बच्चा है, ये बेहतरीन जोड़े का। ये वाइट का बच्चा है, ये 25,000 रुपये। ये वाइट का 25,000 रुपये का। ये भी अच्छे बच्चे हैं। ये वाइट, ये इसमें हरे के बच्चे हैं, पहाड़ी के बच्चे हैं, ब्लू के बच्चे हैं। इसमें हरे के 5,500 रुपये डिमांड है, इसमें पहाड़ी के बच्चों में 18,000 रुपये की डिमांड है, इसमें ब्लू के 24,000 रुपये हैं। तो इसमें थोड़ी बहुत गुंजाइश हो जाएगी, भले मसला नहीं। आप आ जाएंगे कॉन्टैक्ट के लिए भाई 0311128764 करना तो ये इस नंबर पर रब्ता करें। क्या लेके आए हैं आज माशाल्लाह? आज हम पहाड़ी के दाने लेकर आए हैं। पहाड़ी के दाने जी। ये कितने एज के होंगे ये? एक इसमें ब्लीडर जोड़ा है, 65,000 रुपये की डिमांड है। एक हमारे पास टैम दाना है टॉकिंग पे, उसकी 35,000 की डिमांड है। एक हमारी टैम टॉकिंग पे फीमेल है, 35,000 की डिमांड है। एक हमारे पास मेल है, टॉकिंग पे 55,000 की डिमांड है। क्या टॉकिंग कर रही है? मिट्टू बेटे, मियाँ मिट्टू विस्लिंग ये टॉकिंग। जो 55,000 का दाना है उसकी टॉकिंग है। मम्मा का बेटा हूँ, पापा का बेटा हूँ। ये टॉकिंग कर रहा है। अपना नाम और कॉन्टैक्ट नंबर शेयर कीजिए। नाम मेरा हारिस अहमद है, नंबर मेरा 03102631 इसके अलावा भी वैरायटी आपके पास मौजूद है? बिल्कुल मौजूद है। क्या क्या वैरायटी है? जो कस्टमर मांगेगा इंशाल्लाह मौजूद है। इंशाल्लाह सारी वैरायटी मौजूद है। बहुत शुक्रिया जज़ाकल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है भाई का? मोहम्मद हसनैन। सैन साहब कैसे हैं? ठीक है, अल्लाह करम है भाई। आज माशाल्लाह फिर से वैरायटी लेके आ गए हैं आप लवबर्ड के अंदर। जी भाई, आज कोमल लोडिनो मेरे पास 3 पेयर हैं कोमल लोडिनो के, एक मेल है, और इसके अलावा पल पाइट के पट्टे हैं। 6 महीने की ये एज है पाइट कॉकटेल में। अच्छा अच्छा, क्या डिमांड कर रहे हैं इसकी लोटिनो की? लोडिनो 5,000 रुपये पेयर। 5,000 रुपये? 5,000 रुपये पेयर। क्या फाइनल हो जाएंगे? फाइनल हो जाएंगे 45 हो जाएंगे। और ये कितनी एज होगी इनकी? उनकी 12 से 13 महीने की है। अपना नाम और कॉन्टैक्ट नंबर शेयर कीजिए। नाम मेरा मोहम्मद हसनैन है, रिहाइश जैफ्ताबाद 10 नंबर, मोबाइल नंबर है 0313210985। बहुत शुक्रिया जज़ाकल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है भाई का? मोहतसिम। मोती साहब कैसे हैं? ठीक है, अल्लाह करम, आप सुनाएं। क्या लेके आए हैं आज माशाल्लाह? आज फिशर है, लोटिनो है, ब्लू पसनाटा है, और बजरी है और कॉकटेल है। कितनी एज के होंगे ये? ये एज फुल रेडी पेयर है। अच्छा, इन्होंने ब्रीड की भी है, फर्स्ट ब्रीड करेंगे? नहीं, ये फर्स्ट ब्रीड है। अच्छा, ये फर्स्ट ब्रीड करेंगे। क्या डिमांड कर रहे हैं इनकी? फिशर जो है 3,000 रुपये, लोटिनो है 4,000 रुपये, और जो ब्लू है वो भी 4,000 रुपये।
और नीचे ये जो बजरी नज़र आ रहे हैं, बजरी वो जो जाल रेट है उस पर दे देंगे। अच्छा, और नीचे ये पर्ल कॉकटेल, वो एक फीमेल है और एक पेयर है। फीमेल जो है वो 3000 रुपये की है और जो ये पेयर है कॉकटेल का हीरे का ये 3500 रुपये। बहुत शुक्रिया जज़ाकल्लाह। अपना नाम और कॉन्टैक्ट नंबर शेयर कीजिए। मेरा नाम है मोहतशिम, कॉन्टैक्ट नंबर है 031525444373। बहुत शुक्रिया जज़ाकल्लाह।